सफल किसान एग्रो देश का नंबर 1 मशीनरी जो लेके आया है छोटू ट्रैक्टर, या आप इसे कह सकते हैं मिनी पावर टीलर, जो कर सकता है गन्ना, कपास, मक्का, सब्जियों, बागवानी में निराई गुड़ाई और खरपतवार निकालने का कार्य, और साथ ही इससे कर सकते हैं खेत की जुताई। किसानों का सच्चा सहायक सफल किसान एग्रो ट्रस्ट ऑफ इंडिया।